अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ इजहार खान, आप देख रहे हैं यूट्यूब। तो मैंने इस वीडियो का एक पार्ट पहले भी बना चुका हूँ। ह्यूमिडिफायर क्या होता है, आप इस हिस्से में आपको थोड़ा सा मेन पार्ट्स के बारे में बता के ऑन करने का तरीका इसको बताऊँगा। तो ठीक है, तो चलते हैं दोस्तों। ये मोटा सा जल्दी मैं बता देता हूँ कि इधर से फ्रेश एयर इन हो के फ्री क्वाइल से प्राइमरी क्वाइल चिल वाटर की लाइनें जो नज़र आ रही होंगी, इस यूनिट में दो जगह पे क्वाइल है। एक फ्रेश एयर के लिए लगा हुआ, एक जो एयर आउट होती है, जो AHU को जाती है, सारी एयर प्रोसेस हो के उसमें से गुजर के कुछ जाती है। तो इधर आपको दिखाया था डीएक्टिवेशन एयर इन, और ये हीटर सेक्शन है। ये पार्टीशन बने हुए हैं जो डैसी रूटर है उसकी ये पार्टीशन बड़ी हुई, इतना हिस्सा पार्टीशन का है। तो जो गर्म एयर रूटर में से गुजर के उसको ड्राई कर देती है, और गर्म इसीलिए उसमें से गुजारते हैं कि ताकि रूटर ड्राई हो जाए। तो ड्राई हो के इधर से फ्लोर बाहर फेंक देता है, उसको हवा को बाहर आउट हो जाती है। और दूसरी साइड से तो दोस्तों ये जो नीचे लिखा आ रहा प्रोसेस एयर आउट, ये वाला जो हिस्सा है, ये इस हिस्से से ब्लोअर जो अंदर लगा हुआ वो खींच के तो ये सप्लाई एयर करता है। इधर से जो है ना AHU को चले जाती है। इधर से पीछे क्वाइल लगा, क्वाइल से गुजर के तो आगे AHU को इन मिल जाती है, ये ऊपर से जा रही है। तो ठीक है दोस्तों, अब इसको ना ऑन करते हैं। ये इसका डिस्प्ले है, तो इसको मैं अब ऑन कर देता हूँ। इधर से मैं रूटर भी आपको दिखा देता हूँ। ये व्हील नज़र आ रहा होगा, चल रहा होगा, रोटेट होता होगा। चलाना शुरू कर दिया, और ये अभी दे रहे होंगे ये ऑन हो गया और ये नरम हो गया। मोटर चल रही, प्रोसेस मोटर होगी, रिएक्ट मोटर, बैक ड्राइव मोटर, हीटर बैंक, सारी चीज़ें अपडेट हो रही हैं। अभी उन्होंने इसकी स्क्रीन नहीं सही रही, स्क्रीन तो खराब हो रही। अभी आपको दिखा रहे हैं